दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके कॉल करने पर आपको आवाज़ नहीं आ रही या फिर आवाज़ नहीं जा रही है तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आप ठीक कैसे करें। तो दोस्तों इसके लिए आप लोगों को अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना। तो फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों ऐसा इंटरफेस आ चुका है। तो आप लोगों को यहाँ से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो एप्स लिखा हुआ आ रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को एप्स पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोगों को एप्स मैनेजर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके फोन की सारी एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुके हैं। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ से नीचे करना है। नीचे आने के बाद आपके फोन का डायलर आ चुका है, यानी कि आपकी कॉल करने वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फोन आ चुका है। तो दोस्तों आप लोगों को इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, वो आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को इसको यहाँ से बैक कर देना है। तो बैक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे डायलर पे आप लोगों को क्लिक करके रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट वाले पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो फर्स्ट वाले पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस फिर से यहाँ पे ऐसा आ चुका है। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को ऊपर फर्स्ट स्टॉप लिखा हुआ दिख रहा होगा। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे फर्स्ट स्टॉप पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट स्टॉप कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको स्टोरेज यूजर पे आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस आ चुका है। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ से क्लियर और डाटा कर देना है। तो दोस्तों क्लियर और डाटा करने के बाद आप लोगों को अपने फोन को ऑफ कर देना है। तो दोस्तों आप लोग जब अपने फोन को फिर से ऑन करेंगे तो दोस्तों आप लोगों को जो फोन की आवाज नहीं आ रही वो आपकी आवाज आने लग जाएगी पहले की तरह। तो दोस्तों आप लोगों की ये सेटिंग करने के बाद भी जो आप लोगों के फोन में आवाज नहीं आती है, तो दोस्तों आप लोगों के लिए दूसरी सेटिंग में आप लोगों के लिए लेकर आ चुका। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ से बैक कर देना है। तो यहाँ से बैक करने के बाद आप लोगों को अपने फोन की सेटिंग को फिर से ओपन कर देना है। तो दोस्तों सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को मोबाइल नेटवर्क यहाँ पे दिख रहा होगा। तो दोस्तों आप लोगों को मोबाइल नेटवर्क पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को जो आपका पहला सिम है आप लोगों को पहले सिम पे क्लिक करना है। एंड गाइस जो आपका दूसरा सिम है तो आप लोगों को दूसरे सिम पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं पहले सिम पे क्लिक करता हूँ। पहले सिम पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को ऑपरेटर पे यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ से मेरा ऑफ है। तो दोस्तों आप लोगों को इसको यहाँ से ऑन कर लेना है। तो दोस्तों आप लोग इस पे ऑन करने के बाद आप लोगों की जो आवाज नहीं आ रही तो दोस्तों आप लोगों को आवाज आने लग जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों ने लाइक नहीं करा प्लीज लाइक कर दिए, सब्सक्राइब नहीं करा प्लीज सब्सक्राइब कर दे। तो मिलते हैं अगली वीडियो।